गाइस वेलकम टू माय व्लॉग। कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ ठीक होगे। माशाल्लाह हम भी ठीक है। तो गाइस दुबई में हम लोग ने देखा कितनी बारिश है ना, मैंने व्लॉग डाला था। तो गाइस हम आए हैं दुबई मॉल। तो गाइस चलो जैसा कि आप लोग जानते हो दुबई बारिश हुई थी तो हम लोग घूमने आ गए। चलो टूर देखूंगा आप लोग को। तो हाय गाइस हम दुबई मॉल पहुंच चुके हैं।
से खा के निकले थे। अब गाइस हम आए, हमारा जो था हम घूम लिए दुबई मॉल सब जगह। अब हम आए हैं सब्जी मार्केट। हमारा मेन काम गाइस, हमारा सबसे जरूरी काम है ये सब्जी मार्केट। तो आप लोग बताना आप लोग को मेरी वीडियो कैसी लगी, आप लोग कहाँ से देख रहे हो, कौन से कंट्री से। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें गाइस। चलो दुआ में याद रखना। चलो गाइस नेक्स्ट व्लॉग में मुलाकात होगी। तब तक वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना जरूर। और अल्लाह हाफिज़, टाटा, सी यू, बाय बाय, शब्बा।